हेलो एवरीवन, वेलकम बैक माय चैनल। आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं पालक, जो मैं अपने बर्ड्स को अभी देने वाला हूं। मेरे बर्ड्स बहुत अच्छे से खाते हैं पालक और उनके बेबी के लिए भी बहुत अच्छे रहते हैं। तो चलिए फटाफट मैं देता हूं उनके केज में। और जैसा कि दोस्तों पिछले वाले वीडियो में मैं इसके साथ बहुत सारे चीज़ देता हूँ। तो 2 रोटी छिली हुई और मटर सीजनली छिली हुई। तो चलिए फटाफट केज में देते हैं और देखते हैं बर्ड्स खाने के लिए रेडी हैं। तो चलिए देते हैं इनके केज में। जैसा कि दोस्तों मैंने इनके केज में दे दिए हैं। देखिए पहले ये लोग पालक पे ही टूट पड़े हैं। रोटी तो ये लोग खाते ही हैं और देते मैं इसलिए हूँ रोटी की, ताकि इनके जो भी बच्चे निकले हैं चिक्स वगैरह, उनको थोड़ा सा सॉफ्ट फूड देने में ठीक रहते हैं। तो ये जितने भी फीमेल हैं मेल हैं सब खाते हैं और अपने बच्चे को खिलाते हैं। तो कैसा लगा मेरा वीडियो